अहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब खैर वाफियत से होंगे। आज हम बात करेंगे हब्बे सुआलीन, खांसी का इलाज, बलगम का इलाज, रेशे का इलाज, सीने की जकड़न, गले की खराश और रेशे का रुक जाना और बलगमी मवाद का इखराज ना होना, सांस की तंगी, रात को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है सोते वक्त। ये दिसंबर और जनवरी फरवरी के मौसम में जिन बूढ़े और बच्चों हजरात के सीने के अंदर आवाज़ें आती हैं, रेशा जम जाता है, उसके लिए हब्बे सुआलीन बच्चों के लिए, बूढ़ों के लिए, बड़ों के लिए मुफीद है। हब्बे सुआलीन का नुस्खा जो है नोट कर लें। मर्म की 10 ग्राम लेनी है और अफ्यून खालिस जो है वो 1 ग्राम लेनी है। 10 ग्राम मरमकी का पाउडर, अफ्यून खालिस 1 ग्राम, दोनों को अच्छी तरह एक जान करके खरल कर लें और एक जान होने के बाद जो है वो चने बराबर गोलियां बना लें। बच्चों के लिए आधी से आधी मिकदार, बड़ों के लिए 1 गोली। बलगमी अमराज जैसे भी हैं, बलगम है, रेशा है, नाक बंद है और सीने की जकड़न है, इसके इस्तेमाल से सारी बलगम जो है उसका इखराज हो जाएगा, सीना और नालियां साफ़ हो जाएंगी, खांसी और इसके अलावा जो बलगमी मवाद की तकालीफ हैं वो दूर हो जाएंगी। अरके गौ ज़ुबान जो है इसके साथ इस्तेमाल करें। अगर हलक के अंदर और सांस वाली नाली के अंदर खराश भी पैदा होती है तो अरके गौ ज़ुबान के साथ 1 कप अरके गौ ज़ुबान के साथ आप 1 से 2 गोली, बड़े ज़्यादा तकलीफ़ के जो मरीज़ हैं बड़ों के लिए, जिनकी एज 30-40 साल से ज़्यादा है, वो 2 गोलियां भी एक टाइम में इस्तेमाल कर सकते हैं। हब्बे सुआलीन आप आसान नुस्खा है, खुद तैयार कर सकते हैं। तैयार शुदा मंगवाने के लिए हमारा व्हाट्सअप नंबर 036316 999, 0301 7955 461, इन नंबरों पर रब्ता करके पाकिस्तान और दूसरे ममालिक में हर किस्म की मेडिसिन बजरिया डाक मंगवा सकते हैं। हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। दूसरी वीडियो तक के लिए इजाज़त दें। अस्सलाम वालेकुम।